हे गाइस, आज हम देखेंगे फुल चिकन ईटिंग। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए गाइस, ये दोनों सिस्टर्स हैं। एक ऊपर वाला है सास एंड नीचे वाला एन ई। सास ASMR एंड NE लेट्स ईट। ये दोनों सिस्टर्स से मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। ये दोनों का ईटिंग स्टाइल ना एक जैसे ही है, लेकिन पता नहीं क्यों सास को देखकर लग रहा है कि वो ज़्यादा परफेक्ट है। दोनों ही परफेक्ट है। देखिए गाइस, कितनी नीट एंड क्लीन है इन दोनों की ईटिंग। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। और इन दोनों की ईटिंग में ना ज़्यादातर क्यूकम्बर रहता है। क्यूकम्बर एक ऐसी सलाद है जो सबको पसंद आता है। देखिए गाइस, दोनों की चिकन एक जैसा है लेकिन सॉस अलग अलग है। दोनों सॉस ही देख के ना मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये देखिए गाइस, सास पूरा एक टमाटर खा रहा है। इसकी ईटिंग स्टाइल ना मुझे सच में बहुत ज़्यादा इम्प्रेस करती है, बहुत ही ज़्यादा। मैं ना कभी कभी खाती हूँ तो मुझे लगता है कि मैं सास की तरह खाऊं। बहुत अच्छा लगता है मुझे। कुछ भी खाती है ना, बहुत ही अच्छी तरीके से नीट एंड क्लीन एकदम परफेक्ट खाती है, दोनों ही। और इसकी प्रेजेंटेशन भी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए, कैबेज को इसे पान की तरह, कैबेज के अंदर चिकन डाल दिया, पान की तरह से मोड़ लिया और सॉस में डुबाकर खा रही है। देखिए, सच में बहुत ही यम्मी लग रहा है। और ये देखिए, यानी थोड़ी सी ड्रिंक ले रही है। और इसकी चिकन विंग्स तो देखिए कितना यम्मी है। चिकन सबको पसंद आता है। चिकन है ही ऐसी चीज़, सबको पसंद आ जाता है। ये देखिए, क्यूकम्बर को भी सॉस में डुबोकर खा रही है। देखिए, ये लोग ना ज़्यादातर सॉस का इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए, फिर से इसे कैबेज में से मोड़ लिया पान की तरह, सॉस में डुबोकर
ऐसे वाह, बहुत ही बढ़िया। क्यूकम्बर खाने के बाद सच में थोड़ा फ्रेश फील होता है। किस किस को गाइस लग रहा है कि इस चिकन खाकर खाना देखकर किस किस को लग रहा है कि वो आप भी खाए? मुझे तो लग रहा है, और जिसे लग रहा है ना कमेंट करके मुझे नीचे बताइए। और हाँ, ये कमेंट करना मत भूलिएगा इन दोनों में से आपको सबसे अच्छा कौन सा लगता है। और ये देखिए, अब एनी भी वो कैबेज नहीं है, वो लेटूस है आई थिंक। लेटूस के साथ चिकन को ले रही है सॉस में डुबो के। सेम ही रहता है काफ़ी ज़्यादा, इन दोनों की ईटिंग स्टाइल एकदम सेम रहता है। चिकन को भी देख के लग रहा है कि बहुत ही जूसी है। गाइस, चिकन लेग पीस देख के ना मुझे मुंह में पानी आ रहा है। ओह माय गॉड, बहुत ही यम्मी है। अब देखिए कैबेज की पत्ते को कैसे यम्मी तरीके से खा रही है इसे। बोला ना कि सास जो भी खाती है ना बहुत ही परफेक्टली खाती है। ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ की टेस्ट बहुत ही अच्छा हो, लेकिन सास खाती है तो बहुत अच्छी तरीके से। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।